ये है रेड स्टैट और ये नहा रहा है। ये बहुत रेयर पिक्चर है क्योंकि रेड स्टैट नहाते हुए वीडियो देखेंगे नहीं आप कभी। शायद ये इंटरनेट पे पहला वीडियो होगा जिसमें रेड स्टैट जो है नहाते हुए देख सकते हो। दिस इज अ रेड स्टैट, अ ब्यूटीफुल बर्ड। ग्रेट, कितना खूबसूरत दिख रहा है नज़ारा। देखो आपने बोला और बिल्कुल नहाना चालू किया उसने। नहाना चालू कर दो, बन के वीडियो बन रही मेरी। वीडियो में अपनी दोनों की आवाज़ भी जा रही है सर। ये देखो क्या सुंदर है। वाह वाह यार, मज़ा आया कि नहीं सर? हाँ, आप रोज़ यहाँ से घूमते हो किंतु आपको नहीं दिखता। नहीं दिखता। आज मैंने दिखाया, मेरे को थैंक यू बोलो। थैंक यू सर, बहुत अच्छे। ये देखो, नहीं इसका नाम भी याद रखना, रेड स्टैट। रेड स्टैट। और ये वीडियो कहीं नहीं मिलेगा आपको अभी। ये बहुत कम, मैं तो रोज़ देखता हूँ ना वीडियोस। रेड स्टैट नहाते हुए वीडियो कहीं भी नहीं दिखा। और आपका देखो, आपकी गाड़ी के 2 टायर यहाँ लग गए, पावन टायर, और ये फोटो आ गया, ये वीडियो भी आ गया। जी है ना ग्रेट? बहुत नारिया खूब रेड स्टैट। रेड स्टैट, REDSTAT। ये यहाँ दिखता भी नहीं आपके एरिया में। आज पहली बार देखा मैंने इसको, और आज नहाते हुए, और इतनी देर से नहा रहा है। इतनी देर नहीं नहाते ना नॉर्मली, कि 1-2 मिनट के लिए। अभी तो 1.5 मिनट हो गया नहा रहा है अभी भी। वो चाहता है कि चंद्रकांत सर को आज मैं अच्छा पोज दूंगा। ओके ग्रेट, दिस was a rare video. You can see great day today. Got many new birds, got very many photos of many birds, particularly the Jacobin cuckoo, चातक पंछी जो पहला पानी पीता है। हो सकता है कि और कोई बर्ड यहाँ आ जाए नहाने के लिए। एक का देख के बहुत सारी आती है, तो एक चुटकुली आ रही है, परंतु यहाँ मेरा वो लाल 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 दिखा रहा है। बैटरी बदलने का टाइम आ गया। चलो ओके।